हमारी एक मुर्गी इस कूलर में क्या कर रही है? लगता है ये अंडा देने के लिए शांत जगह ढूंढ रही है। बात तो सही है। ये क्या, अगर इसने इस जगह पर अंडा दे दिया तो वो वेस्ट हो जाएगा। तो हमने इसे कैरेट में मोच दिया। कुछ टाइम के बाद देखते हैं कि इसने अंडा दिया या नहीं। A few moments later. लगता है इसने अंडा दे दिया है, बहुत आवाज कर रही है। तो चलिए देखते हैं इसने अंडा दिया है या नहीं। इसने तो अंडा दे दिया है। लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए।